तो भाई अब मेरे को सिर्फ एक बटन दबाना है और ये काम तमाम कर देंगे। पर ये कितना भयंकर डिस्ट्रॉय करेंगे तो अपन को भी नहीं पता है। तो फटाफट से इनको फोड़ने के सोच रहा हूँ मैं। तो भाई बहुत ज़्यादा गिनती के नहीं है यार, ये 100 से मतलब 200 से भी ज़्यादा तो 1000 2000 लग रहे हैं ऐसे। भाई वो स्टार्ट करें अब फोड़ना, थोड़ा सा पीछे से पूरा व्यू लेंगे। 3 2 1 एक्टिव। भाई ये क्या था, पूरा सिस्टम है। ओ भाई ये हुआ किससे यार एकदम। वो देखो भाई सबके ऊपर हवा में उड़ गई। भाई आज दिख गई पावर यार स्टिकी बम की। भाई साहब गैस सिलेंडर्स थे सारे। भाई मज़ा आ गया। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसी वीडियो पर